अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह के कर्म से आज एक नए व्लॉग के साथ हम हाजिर हैं। तो आज का व्लॉग शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, उस वीडियो को शेयर कर दें। अगर आप मेरे ऑलरेडी सब्सक्राइब हैं तो उनको इस चैनल पर खुशामदीद वेलकम, दिल की थक रही से वेलकम करते हैं। तो आज का व्लॉग तकरीबन आज कश्मीर डे है, तो आज 5 जनवरी है, कश्मीर डे है। तो मैं भी यहाँ पर रैलियाँ निकाली जाएँ। तो सबसे पहले हमारा नाश्ता आ चुका है, तो हम नाश्ता करते हैं। के बाद फिर हम अपने सर पे लगवाएंगे ऑयल लगवाने के, फिर हम नहा धो के फिर हम जाएंगे डैम पे। तो जो लास्ट जिसने भाई ने मेरा व्लॉग नहीं देखा था वो हम आज उस पर कंप्लीट करेंगे। तो हम सबसे पहले करते हैं नाश्ता। जिस भाई ने नाश्ता करना है वो आ सकता है। नाश्ते में है जी पराठा है, ये मटर पके हुए हैं, और ये पता नहीं क्या है, आई थिंक टिंडे पके हुए हैं। तो हम आज का नाश्ता करते हैं जी। हमारा नाश्ता हो चुका है फ्रेंड, तो अब हम पीते हैं चाय। हमारी चाय बन के आ चुकी है। तो आज धूप बहुत तेज़ निकली हुई है, आज का मौसम काफ़ी गर्म है, तो धूप में बैठने का मज़ा भी आ रहा है और साथ चाय पीते हैं, कमाल हो जाएगा। तो इसके बगैर तो धूप में गुजारे नहीं है। यस, अब ठीक है, अब ठीक लग रहा है। ये रही हमारी चाय और हम चाय पीते हैं। लाजवाब, क्या बात है जी, वाह। सो फ्रेंड्स, अब हम चलते हैं भाई डैम पे, और ये हमारी भूम जो तैयार कर रहा है, छोटा छेती कर रहा काका, छेती तैयार कर रहा है। तो अब हम चलते हैं डैम पे, हम आपको दिखाते हैं चल के वहाँ का व्यू, और जो चीज़ें लास्ट व्लॉग में रह गई थी वो आज हम उनको क्लियर करेंगे। पहले काका साहब ओमे काट लेना बाहर, ओमे काट लेना बाहर ओमे। चलो जी अब चलते हैं। ये किधर जा रहे हैं? वो मार ला केक, आज केक ही नहीं मरनी तेरे को है। कोट तू पा लिया, फटाफट तैयार हो गया, तो केक तक आवाज़ नहीं दे रही तेरे को। चेक करो जी, केक नहीं आवाज़ नहीं, छोड़ को। तो जी अब हम चलते हैं। चल टिल्लू ब्रो, चलते हैं फिर अब। चलो चलो चलो। मज़ा आप वापस क्यों आओगे? तो सर मोटर से पानी सट के नाल, एक साइड से तू एक साइड से मैं तैर गया सर। ओ यार जी फटे तोड़ देख लो वापसी पा जा दे हैं। एक को तो छड़ चल दादा, फर्स्ट एंड लास्ट इंप्रेशन लिखी जाएगी फिर। चल अल्लाह रिस्क, चल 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 चल। देखने जो उनकी बनता है वापसी, तो मकोरा ही बनेगा काका तेरा साइकिल मित्रा दी। चल चल ले चल ले चल ले चल। चलो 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 चलो। नहीं मैं कल जा सकता, अभी टेंशन ना ले, नाइट में तो नहीं गया, वो टेंशन ना ले। थोड़ी ट्रेनिंग की चेपल सिखाऊंगा काका। चलो जी इन फोटो बेच ऐसे भी चलिए बेचो। चेक करो जी, एक दो तीन चार पाँच 15 बंदे।
लो जी असी आ गए जी पार। असी आ गए जी सारे पार। लो जी चलो जी जी सीधा आ गया जी बाहर। चल भी जाना कर स्टार्ट इनू यार जी मित्रों की लारी इतनी दूर बच के आ गई। हम उस साइड से इस तरफ आ चुके हैं, इस शहजादी पे हैं। चलो अपनी But now, yeah, make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough. They know that we're calling it love. Hey, it's too late to try to go contain it. A generation fueled by creation. We live lives on a small screen nation. We control the airwaves, no negotiation. I refuse to think we need saving. Something good will come from creation. And when we think that the world is too anxious, we'll adapt, evolve, survive and save it. What keeps you up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong.
तो यहाँ से और भी बहुत कुछ मिलेगा। कुछ बने ऐसी हुण वो अपनी आई ना ख़त्म हो गया है, लिखाई वगैरह की थी ख़त्म हो गया ना बड़ा है यार। देख बड़े तरतीब ना बिल्कुल एंगल सीधा चोना चारा नुकर ऊपर नीचे थले इदा ही चल। अच्छा मैनू यकीन उथों देख रहे कि निक्का जिहा लग रहा सी ते इथों देख बहुत पुराना सी स्वाद। मंदिर की भी सारी तो आपको व्यू आपने देख लिया था। अब हम चलते हैं आगे, एक और आगे दरबार है जो ज़मीन के अंदर है, तो अब हम उसकी तरफ चलते हैं, वो देखते हैं वो कैसा है, क्योंकि फ़र्स्ट टाइम देख रहे हैं, वो देखते हैं वो कैसा है किस तरह का नहीं है। अब हम आगे चलते हैं।
हाँ अब हम चलते हैं आगे की तरफ, देखते हैं आगे वो क्या चीज़ है। आराम नाल कि ज़्यादा स्पीड लगी है तेन वो नीचे भी मंदिर ही है, एक वो नीचे भी है। वो तो उठे भी आया चल रहे पानी वेट क्या आप पे वीडियो बनाओ तो पानी वेट क्या नेक्स्ट टाइम जो क्या वो देखे सेम वैसा ही, सेम एक वैसा ही उधर है, सेम उसी तरह। ये है खुई जो आप देख सकते हैं, पुराने ज़माने की ये इधर खुई है। इसके उधर हम चलते हैं। ये है खुई, वो मंदिर के साथ इधर ये खुई है। ये वो दरबार है जो उधर से नज़र आ रहा था। ये देखिए बावन शाह बलाग। इधर भी वो मक्खियों ने, शहद की मक्खियों ने डेरा लगाया हुआ है। ये देखिए के दरमियान में है, सेंटर में ये देखिए अल्लाह की कुदरत देखें, कुछ नहीं होता, पानी आता है, पानी चला भी जाता है आके, ये वैसे कि वैसे। ये दरबार शरीफ बहुत पुराना है, बहुत ही पुराना। नाल दरबार शरीफ ते नाल ही वो मंदिर। वापसी तेरी करिए फिर होना। मैं तो कहता कि बोर्ड चेक कर लीए तो कोई आ जाए, हम तो रखते स्कूटर लै चलिए पर
हैं। सो गाइज़ अब हम चलते हैं वापसी के दिन अपनी मंजिल की तरफ। बहुत दिनों का हम सोच रहे थे ये प्लान करने को, इधर आए बट टाइम नहीं लग रहा था हमारा। तो आज हमने छोटे भैया को और बड़े भैया को साथ लिया और हम यहाँ आ गए। उधर से हमें ऐसे लग रहा है जैसे ये ज़मीन के अंदर है। अब माशाल्लाह ये बहुत खूबसूरत है, ऊपर ऊपर ही है। और जब यहाँ पानी आता है तो ये तो सब कुछ पानी के अंदर होता है, कुछ भी नज़र नहीं आता। ऐसे लगता है जैसे पानी पानी है सारा कुछ, इधर है ही नहीं। अब देखो कितनी चीज़ें इसके अंदर दरियाफ्त हो रही है। चले लेट्स सी, हम वापस चलते हैं वापस अपनी भूमि पे। चलो जी हम अपनी भूमि पे वापस चलते हैं। धूम 4 है, 7 सुमन नहीं, धूम 4 है। धूम पे 4 वापस जा रहे हैं। फिर वापस आदि मंदिर की तरफ वापस आ गए। तो अब हम वापस चलांगे फिर उत्थे स्कूटर शिफ्ट हो रही हैं विच। तो अब हम वापस जिधर से आए उधर वापस जा रहे हैं। तो लग रहा है हमारी इसमें वारी नहीं आएगी, तो हम वो दूसरी जो आ रही ना उस पर जाएंगे, इसमें हमारी वारी नहीं आएगी। चलो जी साड़ी गड्डी आ गई, हम असी लाइए विच बाइकां आ गई। चल चल लै चल लै चल लै चल लै चल लै चल लै चल रजनीकांत लै चल। भैया उसे चलाना है। पता नहीं कितनी मच्छियां पाल ली। हाथ मार तेरे को शायद हाथ मार। साड़ियां तुम 4 किलो हाँ भाई यार साढ़े पीछे जा रही है। हम भी आ गए। चलो जी चलो जी चलो जी। जट्टा नहीं ला चल जट्टा पहले तेरी लेनी। चल चल लाओ इन्हें लाओ, मिनट मारो। लो जी साड़ी तो गई स्कूटर बाहर। अभी चलिए थले भैया। चल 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 लो जी पा जी असी वापस आ गए। असी हम चले वापस उत्ते नूं। वो पैसे कितने देने नहीं उत्ते देने पैसे। चल उत्ते पैसे चल देने। चलो जी चल रजनीकांत चल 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 चल। जट्टा नहीं लाई टोपी जी तेरी है। चल चल चढ़ा दे उधर। चल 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 गियर लाग जट्टा की लारी में गियर ज़्यादा लाग गया। बस गया अपन गया। इधर दे। सो गाइस फाइनली हम अपने घर आ चुके हैं। तो हमारा खाना शाना बन चुका है। तो हमें भूख भी बहुत ज़्यादा लगी क्योंकि हम इतना लंबा सफ़र करके आए हैं, बहुत थक गए हैं। तो आज का व्लॉग को हम यहीं पे एंड करते हैं। और आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें। इसके साथ हमें इजाज़त दें, मिलते हैं किसी और नई वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। अब हम खाते हैं रोस्ट।